प्रिय मित्रों नमस्कार। मैं आपके बीच में आज अमरूद यानी जिसको हम अपनी भाषा में जाम कहते हैं और उसका वानस्पतिक नेम जो सीडियम है और इंग्लिश में जिसे गुआवा कहते हैं उसके बारे में संक्षिप्त जानकारी देना चाहता हूँ। साथियों, अक्सर सुना है कि अमरूद या जाम खाने से सर्दी जुकाम एवं खांसी हो जाती है। यह बात भी सच है, लेकिन इसके विपरीत यदि कैसी भी खांसी सर्दी जुकाम हो और लगातार 3-4-5 दिन हम 1 या 2 जाम नियमित रूप से सेवन करें तो हमारी सर्दी खांसी बिल्कुल समाप्त हो जाएगी। सिर्फ अंतर है इस्तेमाल करने का। यदि ज़्यादा पका हुआ अमरूद होगा यानी जाम होगा और उसको खाने के बाद यदि हम किसी भी प्रकार के चाय, पानी, कॉफ़ी पीते हैं तो निस्संदेह उससे सर्दी होने की संभावना बढ़ जाती है। उसके ठीक विपरीत यदि हम ज़्यादा पका ना हो, कुछ कड़क जाम हो और सुबह 1 या 2 जाम नियमित सेवन करें, उसमें स्वाद के लिए हम उसको काट के काला नमक या सेंधा नमक मिला सकते हैं। उसके बाद यदि हम उसको खाते हैं और कम से कम 1 घंटे तक किसी भी प्रकार से चाय, पानी या कॉफ़ी पीना वर्जित है, इस प्रकार यदि हम सेवन करेंगे तो कैसी भी खांसी हो, सर्दी जुकाम हो, बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। तो साथियों, ये रही जाम की जानकारी। जय हिंद, जय भारत।